जय श्री राम। केसरी ओम में आपका स्वागत है। आज हम आपको भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में बताने जा रहे हैं। वैसे प्राणायाम का शेड्यूल हमारा बाद में था, लेकिन आजकल सर्दियां बहुत हो रही है और यह प्राणायाम सर्दियों में किया जाने वाला सबसे अच्छा प्राणायाम है। शरीर में इस प्राणायाम से गर्माहट मिलती है, वात, पित्त और कफ सम अवस्था में आते हैं। और इस प्राणायाम को करने से पहले इस बात का ध्यान रखना है कि हृदय रोगी और हाई बीपी वाले इस प्राणायाम को नहीं करेंगे। और इस प्राणायाम को करने से हमारी ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना नाड़ी शुद्ध होती है, उनका शोधन होता है और प्राण का संचार बहुत ही अच्छी तरह से पूरे शरीर में हमारे होता है। जबरदस्त आसन है और सर्दियों में इस आसन को करने से गर्माहट आती है। और एक बात का ध्यान रखें, जिनकी पित्त प्रवृत्ति है, पित्त ज़्यादा होता है, तो उनको यह प्राणायाम थोड़ा कम करना चाहिए। पित्त ज़्यादा होने का मतलब है कि इस प्रवृत्ति है, उनको ये आसन थोड़ा कम करना चाहिए। और बाकी कफ के लिए और वायु प्रवृत्ति के लोगों के लिए यह आसन तो ज़बरदस्त है। सर्दियों के मौसम में छाती संबंधी सारे दोष दूर होते हैं, कफ संबंधी दोष दूर होते हैं, टीबी, खांसी, सर्दी, जुकाम, छाती में जकड़न हो, तो ये सारे ही दोष इस प्राणायाम को करने से दूर होते हैं। और छाती से लेकर के यहाँ तक का ये पूरा भाग इस प्राणायाम को करने से प्रभाव में आता है, शुद्ध होता है। और पूरा हमारे इसकी पूरा ENT सिस्टम भी हमारा स्ट्रॉन्ग बनता है। इस प्राणायाम को करने से पहले आपको 2-3 चीज़ों को आवश्यक जानकारी होनी चाहिए कि भाई, एक तो इसमें आएगा कुंभक। कुंभक जब हम श्वास को अंदर रोकते हैं तो उसे आंतरिक कुंभक कहते हैं, और जब श्वास को बाहर छोड़ करके पूरा श्वास बाहर है और बिल्कुल तरफ बैठ जाते हैं तो उसे बाह्य कुंभक कहते हैं। वैसे ऋषि मुनियों ने पहले कई दिनों तक जो है श्वास को रोक करके तपस्या करते थे कुंभक की स्थिति में, और कुंभक ही असली प्राणायाम है। दूसरी बात इस प्राणायाम में आएगी कि बंद। तो हम जब इस प्राणायाम को करते हैं 3 बंद लगाते हैं। एक होता है मूल बंद, उड्डयन बंद और जलंधर बंद। निष्कासन अंगों को ऊपर की तरफ खींचना मूल बंद है। नाभि को पीछे इस तरह से उसे उड्डयन बंद कहते हैं, और गले को थोड़ा ऐसे पुश करके उसे जलंधर बंद कहते हैं। इन बंदों का मतलब यह है कि आपके वायु के प्रभाव को उन स्थानों पर आप ब्रेक कर देते हैं, जिससे आपको इस प्राणायाम से लाभ अधिक मात्रा में, प्रचुर मात्रा में मिलते हैं। तो जब मैं प्राणायाम करूंगा तो इन शब्दों का बार बार आएगा बीच में, मूल बंद लगाओ, उड्डयन बंद, जलंधर बंद, कुंभक, ये स्थितियां मैं बार बार बोलूँगा, तो आपको ध्यान रखना ये चीज़ें क्या हैं। अब देखिए, प्राणायाम को करते हैं तो आपके पास एक टॉवल हो या रुमाल होना चाहिए, क्योंकि नाक से मल निकलता है। पूरे शरीर के मल का शोधन इस प्राणायाम से होता है। तो देखते हैं कैसे करने। आप देखिए, बायां हाथ ऐसे बाएं घुटने पर रहेगा, दायां हाथ की प्राणायाम मुद्रा बनानी। इस तरह से 2 उंगलियां बंद हैं और इस तरह से अनामिका अंगुली से बाएं नासिका बंद करनी है, और दाएं नासिका से शक्ति के साथ श्वास बाहर फेंकना है। और मूल बंद लगा हुआ है, मतलब निष्कासन अंगों को ऊपर की तरफ खींचें और शक्ति के साथ श्वास लें और छोड़ें। देखें, धीरे धीरे श्वास भरें। अंगूठे से दाएं नासिका की बंद, आंतरिक कुंभक तीनों बंद। मूल बंद लगा हुआ है, उड्डयन बंद, नाभि को अंदर करें, थोड़ा हल्का सा कंठ भी पुश करें, तीनों बंद लगे हुए हैं। आंतरिक कुंभक में रुकें। बाएं नासिका से अनामिका हटाते हुए धीरे धीरे श्वास बाहर। अधिक से अधिक श्वास बाहर हो जाने पर फिर तीनों बंद, मूल बंद, उड्डयन बंद और जलंधर बंद। बाह्य कुंभक की स्थिति। कर्मशः बंदों को खोलते हुए बैठें, शांत बैठें। सबसे पहले
जलंधर बंद कंठ खोलेंगे, फिर उद्यान बंद, नाभिटीली और मूल बंद खोलेंगे। थोड़ी देर शांत बैठेंगे। अंगूठे से दाएं नासिका को दबाते हुए बाएं नासिका से शक्ति के साथ सांस छोड़ें और भरें। मूल बंद लगा हुआ। पंद्रह से 20 बार करना है। धीरे धीरे बाएं नासिका से सांस भरें। अनामिका से बाएं नासिका को बंद करें। आंतरिक कुंभक तीनों बंद, मूल बंद, उद्यान बंद और जलंधर बंद। आंतरिक कुंभक, श्वास अंदर रुका हुआ। दाएं नासिका से अंगूठा हटाते हुए धीरे धीरे श्वास बाहर। अधिक से अधिक श्वास बाहर हो जाने पर बाएं कुंभक तीनों बंद, मूल बंद, उद्यान बंद और जलंधर बंद लगाएं। क्रमशः बंदों को खोलते हुए आ जाएंगे वापस। थोड़ी देर शांत बैठें। अब तीसरी स्थिति में दाएं नासिका से श्वास लेना है, बाएं से छोड़ना है, और बाएं से श्वास को लेना है और दाएं से छोड़ना है शक्ति के साथ। देखिए कैसे करेंगे। अब दाएं नासिका से श्वास भरें। अधिक से अधिक श्वास भरने पर दोनों नासिकाएं बंद, आंतरिक कुंभक तीनों बंद, मूल बंद लगा हुआ, उद्यान बंद और जलंधर बंद। श्वास अंदर है, रोकें। बाएं नासिका से नाभिका हटाते हुए धीरे धीरे श्वास बाहर। बाया कुंभक तीनों बंद, श्वास बाहर है और रुकना है, श्वास को रोकना है बाहर की बाहर। धीरे धीरे वापस श्वासों को सामान्य कीजिए। अब पूर्ण भस्त्रिका शक्ति के साथ दोनों नासिकाओं से श्वास भरनी है और छोड़नी है। दोनों हाथ इस तरह से घुटनों पर रहेंगे और देखिए कैसे करना है। धीरे धीरे श्वास भरें। आंतरिक कुंभक तीनों बंद। अब हम सांस जब रोकते हैं तो हमारे श्वास अंदर रोके रहने की क्षमता बढ़ती है। काफ़ी देर तक हमें श्वास की आवश्यकता ही महसूस नहीं होती है। प्राण का संचय, और जितना ज़्यादा हम प्राण का संचय करते हैं, श्वासें कम यूज़ करते हैं, तो हमारी आयु भी बढ़ती है। क्योंकि ऊपर से हम आए हैं इस पृथ्वी लोक पर, तो हमें निश्चित श्वासें ही प्रदान की गई हैं। ऋषि मुनियों को आपने देखा होगा, हजारों साल तक तपस्या करते हैं, इसीलिए उनकी आयु बढ़ती है, क्योंकि श्वासों का प्रयोग ही नहीं करते हैं, कुंभक की स्थिति में बैठे रहते हैं। धीरे धीरे श्वास बाहर। बाह्य कुंभक आधे समय का। जितनी देर हमने आंतरिक कुंभक किया उसके आधे समय का बाह्य कुंभक। धीरे धीरे बंधों को खोलते हुए शांत बैठें। अब आप श्वास लेंगे तो नासिका पर महसूस करें प्रभाव को, किस तरह का प्रभाव आपकी नासिका पर, कितनी सूक्ष्म सांसें हो चुकी हैं आपकी। प्राण वायु शुद्ध होकर के आपके शरीर के सभी अंगों को पुष्ट करती हुई। इस प्राणायाम को करने से दमा, टीबी, खांसी जैसे रोग दूर होते हैं। रक्त का संचार शरीर में तीव्र गति से बढ़ता है और रक्त भ्रमण प्रणाली
भी इससे जो है सशक्त होती हुई प्राणायाम के द्वारा। सर्दियों में इस प्राणायाम को अवश्य करें, समय निकाल करके, बहुत ही आवश्यक है। अगर इसको आप निरंतर करते हो तो सर्दियों में होने वाली बीमारियां, जिस तरह से खांसी, सर्दी, जुकाम, ये सारे समस्याएं सर्दियों में होती हैं, ये आपको होंगी ही नहीं। इस प्राणायाम के द्वारा गर्माहट शरीर में बनी रहती है। ये था भस्त्रिका प्राणायाम। यह वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और जो लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, जिससे आप योग से संबंधित जानकारियाँ नियमित सुचारू रूप से लेते रहें और योग के द्वारा आपको होने वाले लाभ आप प्राप्त कर सकें। इसके साथ ही मैं केसरी प्रसाद भट्ट इजाज़त देता हूँ। जय श्री राम। योग करें, स्वस्थ रहें।